बेसिकली आप ये बताओ ना, आप 15-20 हज़ार क्या ही फायदा होगा अगर ऐसा डॉक्टर काम था क्या ऑपरेशन को कहता हूँ वो कुछ अस्सलाम वालेकुम जी। मैंने डॉक्टर वकास अहमद ख़ान से कायरो कराया आज सेशन अली अहमद फ़िज़ियो केयर के ऊपर एंड आई एम कम्प्लीटली सेटिस्फाइड। मैंने ये पहले इंग्लैंड में भी प्रोसीजर्स कराए हैं डिफरेंट कायरो से, और जो मैनिपुलेशन उन्होंने की एडजस्टमेंट वो वहाँ पे नहीं कर पाए थे जो कि यहाँ पे हुई हैं। और मुझे सिवियर एंक्लोजिंग स्पॉन्डिलाइटिस है, तो आई एम प्रीटी प्लीज्ड एंड रियली हैप्पी। थैंक यू वेरी मच।